दोस्तों, इमो एक लंबी गर्दन वाला परिंदा है और ऊंचाई के लिहाज से दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा परिंदा है। इसका कद तकरीबन 6 फुट से भी ज्यादा होता है। ये मकामी तौर पर ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है और वहाँ का कौमी परिंदा भी जाना जाता है। इसके अंडे बहुत हैरानकुन दिखाई देते हैं। इनके अंडों का साइज तकरीबन 3.5 इंच से लेकर 6.5 इंच तक होता है और रंग गहरा सुर्ख होता है। तमाम खाए जाने वाले अंडों में इसका जायका सबसे नफीस होता है और इनके अंडों को खुसूसन आमलेट में भी इस्तेमाल किया जाता है।